जी एमती होगला ए ढामेणा बुली बुली से मझी अगणा। जय जगन्नाथ जय शंभु सांग मैंने आशा करें भले थे मत हल्का फुल्का टे मन पकाउे। सकालू मुझे गाधबाध ही घर बाहर पड़ी पुतुरा धरी पोलसरा जावाई बोलिकी आसिक पहुँच जाइली पोलसरार बैंक रे काम था। बैंक रे काम सारिदेली। बैंक रे काम सारी सारापर भाई दुकान को आसती गोटे सामान किनापी भाई दुकान की सामान किन भाई को बाय बाय करदे से बाहर गाँव को जावाई बोलिकी कहीं भाई मत ब्रह्मपुर आज रिटर्न हबार अच्छी तो जल्दी बाहरी खरार सीझी सीझिकी आसिक पहुँच जाइए आम गाँव में पहुँची जितुन बाहर टे काम था जाकि कथबार्ता होबार ता सहित कथबार्ता सारिदेकी धंदार सरम न करी भाई आसी जाइली घर को खायापाई बोलिकी दे दनादन कांजी भात सांगे भजा और माछ पूरा पेटरू बेक पर्यंत पूरा खाईदेली। घर खाया भाई केतल कि मिलूँ से पेटिए भात खाईदेकी मो पुत्र धरी बाहरी गली मु आस्का मत आस्कार छाड़ी आसियो गला आड़ कन्यारे माँ को पुणी दर्शन करदेली। दर्शन कर से भोग सारी मुझे डाकिले कि घरे खाई पलि आसी भोग खाइलिन से बाहरी गली ननस्टप आसिक कईफुला छक पास करदे गोटे जूस दुकान में बसती कहीं खरा प्रबल होता तो मत ये लेंबू सोडा पीआर था। लेंबू सोडा पी देकी आसिक समीर मामू सहित कथा बराल देवी जी आ धोबा भाईना सहित भी देखाला। धोबा भाईना सहित कथबार्ता हो सारापर बहुत खुशी लगे दिन पर देखाला। से बाहरी गली ब्रह्मपुर पहुँची गली। ब्रह्मपुर पहुँचिकी भाई ऑटो तो अधा बाट गली सोमनाथ सान भाई डाकी देली चल भाई मत डिपोरे छाड़ी आसे बोली सोमनाथ आनी डिपोरे छाड़देला जाना पाइल आज मो गाड़ी लोड हेनी। संग्राम भाई मना करदे से धंदार सरम नक आउ थे खोल पकईली। खोल पकई संग्राम भाई को बाय बाय करदेकी सूर्य भाई गाड़ी में बसिकी ननस्टप आसिक पहुँच जाइली मु बसस्टाण्ड रे बसते आमर सान भाई सोमनाथ डायमंड बस रे बसते बैक चाबिटा धरली बैक धरी डायरेक्ट चली गाँव को अंधारे कैमेरा देखा जीवनी से कैमेरा कलिनी भोजी गोटे होता गाँव को आसी खायापाई धंदार सरम सांगसाथी भाई मान सहित बसिकी भोजी खिया चली सनिया पानी टे चिकेन तरकारी देले कहले चाखे कि लुणिया कि अनलणा मत तो चिकेन पसंद है चाखी मुझे कहली A1 है जूसटा चाखी कहीदेली। आज तो गाँव रही मिसवा गोटे नेक्स्ट वीडियो रे। जय जगन्नाथ जय शंभु।